Hello everyone. Today we are going to discuss question answer as well as character sketch of chapter supplementary chapter number 3. Midnight visitor. Okay. Oh sorry. Footprints without feet. Actually, we already discussed what the theme of the story. What is the theme of the story? Then after whole explanation according to textbook, then after question answer, and now we are going to discuss more questions. I think Griffin was rather a lawless person. Comment. Wo question hua tha previous lecture mein. Okay, next question is that how would you assess Griffin as a scientist? Griffin was no doubt an extraordinary brilliant scientist. It goes to his credit that he discovered the formula of making the human body transparent. He had carried out experiment after experiment to prove that human body can become invisible. Finally, he swallowed certain rare drugs and his body became as transparent as a sheet of glass. Okay. Alas, Griffin didn't use his wonderful discovery for the welfare of mankind. He wasted the great discovery and his brilliant mind only in petty misadventures for personal benefits. These make him lawless wanderer without clothes and money. His revengeful attitude made him set his landlord's house on fire. He hit a poor shopkeeper and robbed him of all the money he had with him. He made illegal entries in a London store and a shop in Drury Lane and decamped with all he needed without paying for them. He used his scientific discovery only to rob a clergyman by burglarizing his house in the early morning. With his invisibility, he became only a moving nuisance and disaster. Once a brilliant scientist, he degenerated himself doing illegal things, committing burglaries, troubling, beating, and robbing innocent people. A brilliant scientist became a pity lawless anarchist who surprised his victims by his petty tricks and misadventures. Okay, almost suppose सकते हैं कि जो उसके लिए blessing था उसने अपने ही लिए उस चीज को अपने लिए तो नहीं औरों के लिए curse बना दिया. जो वरदान था उसे अभिशाप बना दिया. मतलब इतना मिस यूज किया, सबको बहुत ही डराया, बहुत मारा, लूट लिया, चोरी किया. मतलब नहीं करने वाले सारे काम उसने किए. तो ह्यूमन वेलफेयर के लिए उसने कुछ भी नहीं किया, बजाय उसके उसने सबको मारा और हानि पहुंचाई. ओके, अपना जो क्वेश्चन है कैरेक्टर स्केच वाला वो देख लेते हैं. Give the character sketch of Griffin. Why did his discovery वो सब चीजें जरूरत नहीं है, but main thing is that character sketch of Griffin. Okay, जो एक scientist था. Answer है आपका, no doubt Griffin was a brilliant and wonderful scientist. He discovered that human body could become
invisible and transparent as a sheet of glass. It was the result of his long and constant experimentation. देखो कोई चीज इन्वेंट होती है अगर हम सोचे कि एक बार में हो गई है तो हम स्टूपिड है. कोई भी डिस्कवरी करने के लिए बहुत सारा एफर्ट्स एज वेल एज पेशेंस चाहिए. एक बार में नहीं हुआ, दो बार में, तीन बार में, चार बार में तो एक ही लेट होकर चलो छोड़ो जाए तो नहीं करना नहीं होगा. वो जो एटीट्यूड है ना वो कभी कोई इन्वेंशन तक ले ही नहीं जाता. वो कहीं पे भी स्टॉप हो जाता है, कट इट डाउन. कोई भी डिस्कवरी, कोई भी इन्वेंशन एफर्टलेसली करते रहो, करते रहो, करते रहो. उसमें ये सोचना ही नहीं है कि मैं थका हुआ, मैं थक गया, मैंने बहुत एफर्ट्स किए. ये सोचने वाला एटीट्यूड नहीं होना चाहिए. यहाँ पे जीवन में वो चीज थी, सही थी, अच्छी थी कि वो कॉन्स्टेंट एक्सपेरिमेंट करता रहा, तब जाके उसने इन्वेंट किया. ही डिस्कवर दैट ह्यूमन बॉडी कुड बिकम इनविजिबल एंड ट्रांसपेरेंट एज अ शीट ऑफ ग्लास. इट वॉज द रिजल्ट ऑफ हिज लॉन्ग एंड कॉन्स्टेंट एक्सपेरिमेंटेशन. हाउएवर ही मिसयूज्ड हिज डिस्कवरी ओनली फॉर हिज पर्सनल गेन्स, कमिटिंग थेफ्ट एंड बर्गलरीज एंड बीटिंग एंड रोबिंग इनोसेंट पर्सन्स. ही कुड हैव अर्नड फेम एंड रिस्पेक्ट हैड ही यूटिलाइज्ड हिज ग्रेट डिस्कवरी फॉर द welfare of humanity. But activities made him a lawless person. Griffith proved how the misuse of science and its great discoveries can be misused. कैसे misuse किया जाता है science को, ऐसा उसने prove किया. मतलब as a scientist उसे कुछ अच्छा prove करना चाहिए, पर बुरा बन के अगर उसने prove कर दिया कि misuse भी हो सकता है. देखो में मिसयूज कर सकते हैं साइंस को या डिस्कवरी को. एंड एसेंट्रिक साइंटिस्ट कैन डीजनरेट हिमसेल्फ इनटू अ लोलेस एंड आर्टिस्ट. ही कैन बिकम डेविलिश एंड डिजास्टर फॉर हिमसेल्फ एंड द सोसाइटी. एक होता है दैवी और एक होता है दानवीय, देव और दानव. डेविलिश वर्क था उसका, जो भी उसने किया हानि पहुंचा के. लोलेसनेस बिहेवियर मेड हिम अ होमलेस वेंडरर विदाउट क्लोथ्स एंड मनी. ही हैज टू रिमेन विदाउट क्लोथ्स इवन इन द चिली वेदर ऑफ मिड विंटर टू रिमेन इनविजिबल. ही हैज टू मेक इलीगल एंट्रीज एंड बर्गलरीज इन अ क्लर्जीमैन हाउस, अ बिग स्टोर इन लंडन and a shop in Drury Lane. This brings him disrepute and dishonor instead of fame and respect. As a scientist, उसे क्या मिलना चाहिए किसी भी discovery के according? उसके according उसे fame मिलना चाहिए, उसे honor मिलना चाहिए. ऐसे देखा जाए कि as an honorable person को जाना जाना चाहिए ना कि आजकल हमारे जो भी साइंटिस्ट हैं वे आर्यभट्ट और विक्रम साराभाई, डॉक्टर होमी बाबा, अब्दुल कलाम, मतलब बहुत सारे साइंटिस्ट हैं. मुझे तो बस थोड़ी बहुत नाम आते हैं, पर कहने का मतलब कि वो सारे साइंटिस्ट हैं तो हम लोग उन्हें बहुत ही ऑनर के साथ याद करते हैं. आर्किमिडीज, न्यूटन, तो वो सोसाइटी के लिए बने थे. बोल सकते हैं कि वो अपने लिए उन्होंने अपनी लाइफ जिया ही नहीं कि नहीं मुझे अब ये पहनना है, मुझे ये खाना है, मुझे नहीं. वो कॉन्स्टेंट उनके एफर्ट्स थे कि कुछ इन्वेंट करके सोसाइटी की लाइफ को थोड़ा और इजी, थोड़ा और कंफर्टेबल बना दिया जाए. मतलब सारे पर्सन याद भी रखे तो बहुत ही अच्छे वे में याद रखे. जनरली साइंटिस्ट का काम यही होता है, चाहे वेदर साइंटिस्ट हो, डॉक्टर्स हो, टीचर्स हो, मेरे हिसाब से जो भी सोसाइटी वर्कर है, सोसाइटी के लिए जो काम कर रहे हैं, सब
सबके दिल में यही चाहत होनी चाहिए कि लोग हमें बहुत ही अच्छे वे में याद रखें, हमें ऐसा कुछ करके जाए तो लोगों की लाइफ कंफर्टेबल भी हो और पैरेलली उनकी याद करने की जो मेमोरीज में हम अच्छे मतलब सेक्शन में पड़े हों लाइफ साइज। और ग्रीफिंग का तो पूरा फंडा ही अलग था, पता नहीं कैसे वो साइंटिस्ट बन गया था, जैसे वैसे करके वो ब्रिलियंट थी जैसे थे, बात उसके मिस यूज करने पर यह लगता है कि वो गलत था सब, वो साइंटिस्ट क्या बने, बट हमारी नजर में वो एक दो तीन मिनट में तो गिर गया जब उसने मिस यूज स्टार्ट किया। तो हर कोई ऐसे ही पर्सन को याद रखता है, ऐसे ही पीपल का नाम अमर हो जाता है जो सोसाइटी के लिए जीते हैं, उनके लिए कुछ अच्छा करते हैं, अपना अच्छा नाम छोड़ के जाते हैं। और एज ए साइंटिस्ट तो कितना बड़ा नाम होना चाहिए उसका, उसने कुछ अच्छा किया हो तो, बट एट द अदर हैंड उसने ऐसे ऐसे काम किए कि बहुत ही बुरे वे में उसे याद रखा गया। ओके, दिस इज ऑल अबाउट दिस लेसन, क्वेश्चन आंसर एज वेल एज